ब्रेक के बाद स्वागत है आप सबों का केबीसी न्यूज में। पिछले दिनों हुई 4 दिन की बारिश ने आम लोगों के साथ साथ पुलिस जवानों का भी जीना पूरी तरह मुहाल कर दिया है। जहां बारिश के इस पानी ने लोगों के घरों में घुसकर उनके जीवन को अस्त व्यस्त कर दिया है, वहीं दूसरी ओर इस पानी ने पुलिस जवानों का जीना भी पूरी तरह नरक बना दिया है। अब इस शहर के सहायक थाना क्षेत्र में अवस्थित इस पुलिस बैरक का हाल ले लीजिए। इस बैरक में बड़ी संख्या में पुलिस जवान रहते हैं, लेकिन बारिश का यह पानी न सिर्फ इनके घरों में घुस गया है, बल्कि यहाँ फैले कीचड़ ने इनके जीवन को भी पूरी तरह बर्बाद करके रख दिया है। गोडाउन में क्या क्या है, इतना निकलता है। अलमारी को काट के खत्म कर दिया सारा। इधर अनाज को कुछ भी लाके रखते हैं, तुरंत लेके भाग जाता है मूसा। इस तरह का एकदम बनाया हुआ है। सब गोदरेज अलमारी सब काट के बर्बाद कर दिया। सब चूहा सब भी लगा हुआ है। तो ढेर ऐसा लगा हुआ है कि जहाँ में जाना मुश्किल है। खाना पीना जो बना के रखते हैं, हाँ, किसी बस बनाओ, खाओ, बस चलो। और सामान देखते हैं लटका के रखते हैं ट्रेन से इधर। खाने का सामग्री भी लेके भाग जाता है। हाँ, जो भी आटा चावल जो मिलेगा, आलू तालू सब लेके भाग जाता है। चूहा लेके भाग जाता है। शुरू मारते हैं उसमें हम लोग। अच्छा, दिखाइए वो राइफल उठाइए। अभी रौदा में दिया हुआ था, रौदा में दिया हुआ था, अब अब तक नहीं सूखा है। सब भीग गया है पूरा भीग गया था। भिजा हुआ है, बाकी सब राइफल का सब भिजा हुआ है। सब गोली भी भीग जाता है। भीगने के बाद सुखाना पड़ता है सब। सुखाते या कपड़ा से पोंछते हैं, साथ साथ पोंछ पाछ के तैयारी करते हैं। इसी तरह से अपना ड्यूटी को निर्वाहन करते हैं। जी, कहाँ के हैं आप लोग? कहाँ से हैं? तो दूरदराज के हैं। ऐसा ही फ्लड आ जाते हैं, ऐसा ही बाढ़ आ जाते हैं, जो कि हम लोग को बड़ा समस्या से भुगतना पड़ता है। पानी हेल के वर्दी निकालना, जूता थाने पर जाके पहने, वर्दी थाने पर जाके हम लोग पहनते हैं। हम लोग के पैर हाथ में तो कहीं पूरा चारों तरफ जंगल है, बीच में जहाँ सो रहे हैं आप लोग वहाँ पानी है, पानी ही पानी है, कीचड़ है। उस परिस्थिति में जो है किस तरह जो है रात गुजार रहे हैं आप लोग? क्या इसके लिए कोई पहल? कोई पहल नहीं है इसके लिए। जबकि जो वेलफेयर फंड में भी काफ़ी पैसे हैं, उसके बावजूद भी यहाँ कोई पहल नहीं, कोई पहल नहीं की गई है। जिला के कप्तान जो हैं उनको ये सब नहीं बताए हैं इस बारे में? हाँ, इस बारे में तो बताए गए हैं, कई बार बताए गए हैं, 2 बार देखे हैं अपने से। पुलिस कप्तान निरीक्षण किए हैं? पुलिस कप्तान तो नहीं आए हैं, नहीं देखे हैं। अच्छा, आप लोग का जबकि एसोसिएशन भी है, एसोसिएशन को ये सब नहीं दिखाए हैं, बताए हैं इस तरह रात गुजार रहे हैं, कैसे कट रहा है? भी हम लोग का जो है ना जरा सा देखने के लिए भी नहीं आते हैं किस तरह से हम लोग। शानदार एक्सचेंज ऑफर, एलईडी टीवी और केंट आरओ वाटर प्यूरिफायर लेने वालों के लिए खुशखबरी। अपनी कोई भी पुरानी टीवी या कोई भी पुराना आरओ लेकर आएं और नई एलईडी एचडी टीवी तथा नया केंट आरओ लेकर जाएं और 3000 रुपये की छूट पाएं। जल्दी करें, यह एक्सचेंज ऑफर सीमित समय के लिए है। संपर्क करें सतीश सिक्योरिटी, MG रोड, कटिहार। मोबाइल नंबर 9430029220, 92979700। फोन नंबर 06452242570। किस्त अर्थात EMI पे सामान खरीदने के इच्छुक ग्राहकों के लिए बड़ी खुशखबरी। अगर आपको किस्त पर लेनी हो LED टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, मोबाइल या बैटरी इन्वर्टर, या फिर लेना हो कैंट आरओ, नसाका आरओ, कॉपर आरओ, वैक्यूम क्लीनर और बेड क्लीनर, या फिर लैपटॉप और CCTV कैमरा या कोई अन्य इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, सतीश सिक्योरिटी दे रहा है आपको यह खास सुविधा, वो भी 0% इंटरेस्ट और बिना किसी अतिरिक्त चार्ज के। अगर आपके पास है क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड तो आपको नहीं देना होगा एक भी पैसा डाउन पेमेंट। संपर्क करें सतीश सिक्योरिटी, महात्मा गांधी रोड, नियर रेमर शोरूम, कटिहार, बिहार। मोबाइल नंबर 9297979700, 9430029220। फ़ोन नंबर 06452
242570।